नमस्ते साथियों, सूरज टेक्निकल न्यूज़ चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। मैं हूं सूरज। आपको आज बताते हैं कुछ एक्यूप्रेशर की विधियों के बारे में, जिससे कि हमें अत्यंत लाभ होता है, जो हमारे जानकारी के अभाव में हम लोग कर नहीं पाते। बहुत सरल उपाय एक्यूप्रेशर की विधि है। तो हम पहले आपसे जल्दी से हमारा चैनल नीचे रेड बटन दिख रही है, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे सदस्य बन जाइए। अब हमेशा हंसिए और मुस्कुराइए। आइए आपको बताते हैं लिंग मुद्रा। लिंग मुद्रा में हम कैसे करते हैं, ऐसे ये एक्यूप्रेशर की विधि बता रहा हूँ दोस्तों, इससे आपको अत्यंत लाभ होगा। आप निश्चित करते रहिए। ऐसे करने से आपके शरीर में ऊर्जा बढ़ती है, खांसी को मिटाता है, कफ को नाश करता है। खांसी को मिटाता है, कफ को नाश करता है। ये मुद्रा आपकी लिंग मुद्रा इसको बोलते हैं, एक्यूप्रेशर की विधि से। कुछ योग की मुद्राएं हैं, ये एक्यूप्रेशर की है। और शून्य मुद्रा, सबसे लंबी अंगुली को आप ऐसे मोड़ेंगे, देखिए इस ढंग से, यहाँ पे ये दोनों सीधी रहेंगी। देखिए अंगूठे से इसको दबाएंगे, इसी ढंग से इधर भी सीधा। देखिए ऐसे यहाँ पे दबाएंगे, सबसे लंबी अंगुली को ऐसे गूदे वाले स्थान पे दबाएंगे। इससे आपको कान का दर्द, कान में पस निकलना अथवा बहरापन दूर होता है। इसको 4 से 5 मिनट तक करिए। आप ऐसे करिए 4 से 5 मिनट तक। इससे आपको कान की रोग में बहुत ही लाभ हो। 4 से 5 मिनट रोजाना। अब आपको बताते हैं सूर्य मुद्रा। सूर्य मुद्रा क्या है? अनामिका अंगुली को, ये अनामिका होती है, अनामिका सबसे छोटी अंगुली के बगल वाली अनामिका, ऐसे अनामिका अंगुली के ऊपर हमें दबाना है। ऐसे दबाइए। इससे क्या लाभ होता है? शरीर में अनावश्यक चर्बी दूर होती है। ये सूक्ष्म व्यायाम है, सूक्ष्म एक्यूप्रेशर की विधि है, जिससे आपको धीरे धीरे करने से इसको आप कम से कम 2 मिनट 3 मिनट तक करें। सूर्य मुद्रा है, शरीर में अनावश्यक चर्बी दूर होती है, आपके स्मरण शक्ति मजबूत होती है, बढ़ती है। ऐसे इसको 3 से 4 मिनट करें। ज्ञान मुद्रा। ज्ञान मुद्रा क्या है? जब हम लोग प्राणायाम करते हैं तब हम लोग इस अंगुली को ऐसे करके प्राणायाम करते हैं, या ध्यान योग करते हैं तो ऐसे करते हैं, ऐसे करके करते हैं। देखिए ज़्यादातर ऋषि मुनि आपने देखा होगा, तपस्या जब करते हैं तो ऐसे ही करके अपने घुटने के ऐसे करते हैं। तो ये ज्ञान मुद्रा एक्यूप्रेशर की विधि है। ये आप 5 मिनट रोज करेंगे तो यह ज्ञान की मुद्रा पूजा पाठ भजन में करने में आदि में इसका प्रयोग किया जाता है। लोग ऐसे करते हैं। तो इससे आपको मानसिक रोगों में लाभ होगा। मानसिक रोगों में बहुत लाभ होगा आपको। आपकी अनिद्रा, कमजोरी, याददाश्त शक्ति, क्रोधित स्वभाव के जो लोग होंगे उनमें कमी आएगी। ऐसे ज्ञान मुद्रा ऐसे रोजाना 30 मिनट तक करिए, या ध्यान करते रहिए। आप उसमें ऐसे ध्यान योग में बैठ जाइए तो ऐसे दबा के रखिए। इससे आपकी याददाश्त, स्मरण शक्ति, क्रोध पे काबू पाना, इन सबों में लाभ होगा। अब आपको बताते हैं प्राण मुद्रा। प्राण मुद्रा क्या है? प्राण मुद्रा में आपको ये अनामिका और सबसे छोटी अंगुली को अंगूठे से ऐसे दबाते हैं। देखिए ये आपकी है, ये ऐसे
सीधे ऐसे हम दबाते हैं। देखिए, ध्यान से देखिए। ये क्या होती है, कनिष्ठा और अनामिका को दबाते हैं अंगूठे से। ये क्या होता है, आपको आँख की समस्या से, आपको कम दिखाई देता है तो ये मुद्रा आप करें, 5 मिनट 10 मिनट करिए। इससे आपकी आँखों की शक्ति बढ़ती है, रोशनी बढ़ती है, तो आपका चश्मा उतर सकता है ऐसे। अब आपको बताते हैं वायु मुद्रा। वायु मुद्रा क्या है, ये तर्जनी उंगली ऐसे अंगूठे से दबाना है, ऐसे दोनों तरफ। देखिए, वायु मुद्रा है। इससे क्या होता है लाभ, हाथ पैर जोड़ों का दर्द, गठिया, इसमें लाभ करता है। ये ऐसे करिए आप, वायु मुद्रा। जोड़ों का दर्द, गठिया, हाथ पांव में दर्द, गांठों में दर्द, ये वायु मुद्रा से आपका, इससे आपको निदान मिलता है। अब आपको बताते हैं अपान वायु मुद्रा। अपान वायु मुद्रा। अपान वायु मुद्रा में हम क्या करते हैं, इसको ऐसे करते हैं, ठीक, ये अंगुली अंदर रहती है और इस दोनों अंगुली से आपका ये अपान वायु मुद्रा, ऐसे, ये आपका ऐसे, ये आपका बहुत लाभ देता है हृदय घात में, हार्ट अटैक में बहुत लाभ देता है। ऐसे करने से आपका हृदय, बीपी लो होना, कम होना, उसमें बहुत ही लाभ देगा। आज हमने आपको 7 मुद्राएं बताई। अब 7 मुद्राओं को आप लगातार करेंगे दोस्तों, तो आपको निश्चित ही लाभ होगा। आप सूक्ष्म व्यायाम के लिए ये है, सूक्ष्म व्यायाम है, छोटा व्यायाम। आप निरंतर करिए, आपको लाभ होगा। और जो भाई बहन हमारे चैनल को देख रहे हैं, जो माताएं बहनें देख रही हैं, जो बुजुर्ग पिता तुल्य देख रहे हैं, माताएं देख रही हैं, हम उनसे आग्रह करते हैं कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। हम नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, भारत माता की जय। अपने घर रहें, सुरक्षित रहें, लॉकडाउन का पालन करें और हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। क्या लेके आए हैं, क्या लेके जाएंगे। जय हिंद दोस्तों, भारत माता की जय, वंदे मातरम।